no filter. Gorgeous, make them drop dead, you a killer. Shower you with all my attention. Yeah, these are my only intentions. Stay in the kitchen cooking up, cut your own bread. Heart full of equity, you're an asset. Make sure that you don't need no mentions. Yeah, these are my only intentions. हेलो लेडीज एंड जेंटलमैन, मैं हूँ दीप त्रिवेदी, आपका दोस्त, आपका होस्ट। आज हम आए हैं भावनगर के यूनिक फूड जॉइंट जॉयस्टिक पर। यहाँ पर बहुत सारी यूनिक फूड आइटम सर्व की जाती है। सो लेट्स चेक देम आउट। Can't nobody throw shade on your name in these streets. Triple threat, you a boss, you a bank, you a beast. You make it easy to choose. You got a mean touch, I can't refuse. No, I can't refuse it. Picture perfect, you don't need no filter. Gorgeous, make them drop dead, you a killer. Shower you with all my attention. Yeah, these are my only intentions. Stay in the kitchen cooking up, cut your own bread. Heart full of equity, you're an asset. Make sure that you don't need no mentions. Yeah, these are my only intentions. Already passed, you don't need no approval. Good everywhere, don't worry about no refusal. Second to none, you got the upper hand now. Don't need a sponsor, no, you're the brand now. You're my rock, my Colorado. Got that ring, just like Toronto. Love you now, a little more tomorrow. That's how I feel. Act like you know that you are. Picture perfect, you don't need no filter. Gorgeous, make them drop dead, you a killer. Shower you with all my attention. Yeah, these are my only intentions. Stay in the kitchen cooking up, cut your own bread. Whip it hard. ओके, तो चलिए ट्राई करते हैं आज की पहली डिशेस। ये है पेरी पेरी पोटैटो टॉर्नेडो और ये है चीज़ पेरी पेरी पोटैटो टॉर्नेडो। बेसिकली ये एक कोरियन स्ट्रीट फूड है जो कि यहाँ पर बहुत फेमस है। तो चलिए ट्राई करते हैं। देख के ही मेरे मुंह में पानी आ रहा है। बहुत ही बढ़िया है यार, बहुत ही बढ़िया। एक से काम नहीं करना, पूरा खाने वाला हूँ आज। ओके, तो अब बारी है किलर पेरी पेरी टोर्नेडो की। यस, ये पेरी पेरी ना मुझे बहुत पसंद है और यहाँ पर मैंने पहली बार ट्राई किया। डिलीशियस, रियली। ये स्पाइसी डिश बहुत ही स्पाइसी थी, पर हाँ यहाँ की बहुत ही अच्छी आइटम है। अगर यहाँ आकर आपने ये ट्राई नहीं किया तो कुछ ऐसा ही होगा कि हरिद्वार गए और गंगा नहीं नहाए। चलिए दूसरी डिश की ओर चलते हैं। चीज़ जो कि मुझे बहुत पसंद है और ये वही है फुल्ली लोडेड चीज़ फ्राई। तो चलिए ट्राई करते हैं। मानो मुंह में चीज़ की सुनामी आ गई है। मैं कुछ बोलने नहीं वाला, ये मुझे बहुत पसंद है। हाँ, बेस्ट।
ओके दोस्तों, तो हम आ चुके हैं डेजर्ट पर, जो कि मीठा होता है और मीठा किसको पसंद नहीं यार। वैसे आप सब ने वॉफल्स तो खाए ही होंगे, पर ये वॉफल्स से कुछ अलग है। ये है वॉफस्टिक, वॉफल्स का अपग्रेडेड वर्जन। चलिए ट्राई करते हैं रेड वेलवेट वॉफस्टिक। इसमें कैट और चॉकलेट सिरप बहुत अच्छा है। क्या बात है, मीठा तो वैसे मुझे बहुत पसंद है। ओके, सो दिस इज चॉकलेट वॉफस्टिक। इसमें तो चॉकलेट से भरपूर है, जो कि मुझे बहुत पसंद है। M&M के साथ नटेला भी है, इसलिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही चॉकलेटी है। वैसे आप सबने पनीर चिली तो खाया ही होगा, पर ये कुछ अलग है। इसका नाम है बनाना चिलीज। तो चलिए अब ट्राई करते हैं बनाना चिलीज। इसको मैं कट करूंगा पहले और खाऊंगा बाद में, ठीक है? और बहुत अच्छा है। पनीर चिली से थोड़ा हटकर है, पर है बहुत अच्छा। बनाना का एक नया टेस्ट बाहर आ रहा है अभी। तो दोस्तों, यहाँ का फूड रियली में बहुत ही टेस्टी है। मैंने तो आज बहुत मज़े किए। आप भी एक बार जॉयस्टिक भावनगर में ज़रूर आइए, क्योंकि यहाँ का फूड मैंने जैसे पहले बोला था कि यूनिक है और सच में बहुत ही यूनिक है और डिलीशियस है। तो ज़रूर आइए। अब मैं विदाई लेता हूँ, मुझे ख़त्म भी करना है। भूलना मत, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, और अगर आप यहाँ आ चुके हैं तो कमेंट में ज़रूर लिखिए कि आपको कौन सी डिश पसंद आई। और हमें देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया गाइज। अगर आप स्टोरी टेलिंग और पोइट्री टेलिंग भी सुनते हैं तो खट्टी मीठी बातें हमारी दूसरी चैनल है, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है। एक बार ज़रूर चेक कीजिए, हमारा वीडियो देखिए। अगर आपको पसंद आता है तो सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू।